दुनिया के 3 सबसे हैवी ड्राइवर और लास्ट वाला तो अपना ही भाई था। नंबर 1 ये देखो इस ट्रक के अचानक ब्रेक फेल हो जाते हैं तो इस हैवी ड्राइवर को लगता है इसको रोड पर चलाना सेफ नहीं था, तो रोड के किनारे बनी पुलिया में अपना ट्रक घुसा देता है, जिससे ये ट्रक पलट जाता और बड़ा हादसा होने से बच जाता। नंबर 2 ये देखो सरकार को नाले की पुलिया बनाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये हैवी ड्राइवर 2 लकड़ियों पर अपनी कार को नाले के इधर उधर ले जा सकता है। वहाँ सच में गजब यार। नंबर 3 ये देखो इस बाइक वाले के पीछे पुलिस पड़ी थी, तो पुलिस को चकमा देने के लिए बाइक को खाई की तरफ ले जाता है, लेकिन खुद तो बचकर निकल जाता और पुलिस की कार खाई में गिर जाती। नंबर 4 ये देखो ये तो हैवी ड्राइवर अपने ही गांव का है, देखो कितना मस्त ड्राइविंग करता है। बाय बाय टाटा गुड बाय।